अगर खुदा न खास्ता आपके घुटनों में से आवाज़ें आ रही हैं, चलते हुए, बैठते हुए, उठते हुए घुटनों में से आवाज़ें निकलती हैं और घुटने दर्द करने शुरू हो गए, तो इसके लिए बेहतरीन नुस्खा कमर कस 50 ग्राम, बैमन सुरख 50 ग्राम, बैमन सफ़ेद 50 ग्राम और ज़ाफ़रान 20 ग्राम। इन सब अद्वियात को बारीक करके रखें। ये पाउडर की शक्ल में होगा। इसमें से आधा चम्मच सुबह शाम दार चीनी के कहवे के साथ खाएं। इंशाअल्लाह आपके घुटने बिल्कुल जवानों जैसे हो जाएंगे।